नमस्ते मित्रों, भाइयों बहनों। आज आपको श्वास संबंधी रोगों का उपचार बताने जा रहा हूँ। श्वसन रोग, ब्रीदिंग प्रॉब्लम, अस्थमा, दमा, टीबी, क्षय रोग, हृदय फेफड़ों में कोई रुकावट है, बाधा है, खुल के सांस नहीं आती, नाक जाम रहता है, साइनस हो जाते हैं, मुंह से सांस भर भर के लेते हैं, नाक से पूरी तरह सांसें खुली हुई स्वच्छ संतुष्ट सांसें नहीं आती, ऐसा लगता है कुछ फंसा हुआ, उनके लिए कुछ उपचार बता रहा हूं। आप इसको करके देखिए, आपको जरूर लाभ होगा। होता क्या है, सबसे पहले तो अगर आप स्वस्थ हैं, सुखी हैं, संपन्न हैं, तो उसके कारण आप हैं। और यदि दुखी हैं, दरिद्र हैं, निसक्त हैं, तो उसके कारण भी आप हैं। स्वीकार करना है। अगर स्वीकार करेंगे तो कारणों को दूर भी करेंगे। लोग स्वीकार ही नहीं करते, मैं बीमार हूं करके, और उसके बाद जब हर्ट फूट जाता है, बड़े घटनाएं हो जाती है, तब पछतावा होता है कि मैं पहले ध्यान नहीं दिया। इसी को कहते हैं 14 वर्ष वनवास सहे एक उम्र कटी रोते रोते, तब जाके बात समझ आई सोने के हिरन नहीं होते। जीवन गुजर गया तो जीने का ढंग आया, जब सम्मा बुझ गई तो महफिल में रंग आया। हर समय ध्यान रखें कि जिंदगी जो अवसर देती है उसका उपभोग कर लेना है। समय बीतने के बाद अब पछताए का होत है, जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। मेरे पास ऐसी घटनाएं पिछले दिनों में आई हैं। जवान जवान व्यक्ति हार्ट अटैक से मर गए, कोई फेफड़े खराब थे उनके, किसी को कैंसर हो गया, बाद में उलझ गए अस्पतालों में, वहाँ से निकल ही नहीं पाए। बहुत तकलीफ होता है। वो मेरे माध्यम से ठीक हो सकते थे, लेकिन नहीं हो पाए, क्योंकि गलत ट्रैक पे चली गई गाड़ी। ट्रेन कितना भी ताकतवर हो, उसको सड़कों पे दौड़ाएंगे तो थोड़े दौड़ेगा, उसे तो पटरी ही चाहिए। इसी प्रकार सेहत का भी कुछ कानून है, उस कानून को फॉलो किए बिना आप सेहतमंद स्वस्थ रह ही नहीं सकते। प्रकृति का कुछ नियम है, प्रकृति का कुछ अपना अपना विधान है, संसार का कुछ विधान है, शरीर का विधान है। दो बातें। पहली बातें तो बांसुरी बजाइए। 1, 10, 20, 50 रुपए का 100 रुपए की बांसुरी लिया और 10-20 मिनट बांसुरी बजाओ। श्वसन संबंधी रोगों के लिए रामबाण उपाय, ये भगवान कृष्ण ने हमें दिया था। बांसुरी, जमुना की लहरें बंसी बटकी छैया, किसका नहीं है कहो कृष्ण कन्हैया। तो बांसुरी बजाओ, कृष्ण कन्हैया बन जाओ। बांसुरी से जो फेफड़ों में ताकत मिलेगी, अद्भुत होगी। कोई भी एक म्यूजिक ले लो, गायत्री मंत्र अंदर इससे निकालो। लंबा बांसुरी, लंबी सांस भरे और खूब लंबे तक समय तक बजाते रहे। फिर सांस, फेफड़े में सांस खत्म हो जाए, फिर भरो। इससे सेहत का परीक्षण भी होता रहेगा कि आपके फेफड़े कितने मजबूत हैं। दूसरा, फिर मैं थोड़ा आहार की चर्चा करूंगा। ये शंख फूकें, रोज 3 से 5 बार शंख फूको। पहले तो पूरा सांस खाली करो, फिर भरो और लंबा सांस और लंबे उसको बजाएं। इससे भी लंबा लंबा आप बजाएं, जितना लंबा करके आप बजा सकते हैं। 25 सेकेंड, 30 सेकेंड। फेफड़े मजबूत होंगे। 4-5 बार करेंगे तो इससे सर दर्द भी ठीक होता है, हृदय में भी ताकत आती है, श्वास का विकास होता है, फेफड़े मजबूत होते हैं, नस नाड़ियों के ब्लॉकेज हो वो खुलता है। 100 फायदे। 400-500 रुपए का शंख आएगा। 3 से 5 बार रोज बजाने। इसमें ऐसा कोई मेहनत नहीं है जो आप नहीं कर पाएंगे। प्रैक्टिस तो कर ही सकते हैं, धीरे धीरे 10-15 दिन में बढ़ जाएगा। तीसरा काम क्या करें, जब भी रात को सोते हैं नाक में तेल जरूर डालिएगा। चौथा काम, लौंग या अदरक चूस के थोड़ा गुनगुना पानी पीजिएगा। रामबाण इलाज बता रहा हूँ। थोड़ा सा अदरक या लौंग चूसे और ऊपर से पानी पिए। ये अद्भुत फायदा करता है श्वासकाश के रोगों में। शहद और दालचीनी दोनों मिला के चाटें, अद्भुत फायदा करता है। तुलसी के पत्ते, काली मिर्च दोनों को उबाल लें और उसमें थोड़ा नमक डाल के काढ़ा पी लें, नहीं तो गुड़ भी डाल सकते हैं, काढ़ा पी लें। अजवाइन और जीरा दोनों को उबाल लें,
और काढ़ा पी लें, उससे गैस भी मरता है और श्वास भी खुल के आता है। अब करके देखें। सेहत का अभाव ही रोग है, रोग कुछ नहीं। सेहत का बढ़ जाना ही रोग का समाप्त हो जाना है। स्वस्थ का अपने पूर्णता पे आ जाना ही निरोग हो जाना है। धन्यवाद। ओम जय हिंद। आपका कल्याण हो।